आओ बच्चों, आज हम जानते हैं 20 टॉयज नेम। देखो बच्चों, ये है टेडी बियर। टेडी बियर को हिंदी में भी टेडी बियर बोलते हैं। ये बहुत ही मुलायम टॉयज होता है बच्चों। ये है टेडी बियर। ये देखो प्यारे बच्चों, ये क्या है बच्चों? ये है डॉल। डॉल मतलब कि गुड़िया। ये बहुत ही पसंदीदा खिलौना है। ये देखो प्यारे बच्चों, ये बचपन का बहुत ही फेवरेट खिलौना है। यो ये इसमें ना धागे लगा के ऊपर नीचे खींचा जाता है बच्चों। यो यो, ये है यो यो। ये देखो मेरे प्यारे बच्चों, ये क्या है? ये है टॉय पियानो, यानी कि हिंदी में इसको खिलौना पियानो बोलते हैं। इससे बहुत ही मीठी धुन बजाई जाती है बच्चों। My name is Alex. ये देखो मेरे प्यारे बच्चों, ये क्या है? ये है बच्चों, ये है स्पिनिंग टॉप। ये ना घूमने वाला खिलौना है। इसको हिंदी में लट्टू बोलते हैं बच्चों। टॉप, ये है टॉप। ये देखो मेरे प्यारे बच्चों, ये है रिमोट कार। रिमोट कार को हिंदी में भी रिमोट कार कहते हैं। इसे रिमोट से चलाया जाता है मेरे प्यारे बच्चों। ये है रिमोट कार। ये देखो प्यारे बच्चों, ये क्या है? ये है किचन सेट, यानी कि टॉय किचन सेट। इसको हिंदी में बोलते हैं खिलौना किचन। ये खाना बनाने वाला आइटम है। किचन सेट, ये है किचन सेट। ये देखो मेरे प्यारे बच्चों, ये है बॉल। बॉल को हिंदी में गेंद बोलते हैं। इसे खेल कूद करते हैं बच्चों। बॉल, ये है बॉल। ये देखो बच्चों, ये क्या मैंने लिखा? ये है टॉय ट्रेन, यानी कि खिलौना ट्रेन। ये देखो बच्चों, ये है खिलौना ट्रेन जो पटरी पे चलती है। ये है टॉय ट्रेन। ये देखो प्यारे बच्चों, ये है टॉय फोन। टॉय फोन यानी कि खिलौना फोन। इससे हम बात करने वाला खेल खेलते हैं बच्चों। फोन, ये है टॉय फोन। वाह बच्चों, ये देखो बच्चों, ये है टॉय कार। टॉय कार को हम हिंदी में बोलते हैं खिलौना गाड़ी। इससे हम नचाते हैं, खेलते हैं। कार, ये है टॉय कार। ये देखो बच्चों, ये क्या है बच्चों? ये है बच्चों का ना टॉय सुपर हीरो। इसको हम एक्शन फिगर भी बोलते हैं बच्चों। एक्शन फिगर, ये है एक्शन फिगर। वाह बच्चों, ये देखो क्या है? ये है बच्चों टॉय गन। इसको हम खिलौना बंदूक भी बोलते हैं बच्चों। ये हम खेलते हैं इससे। टॉय गन, ये है टॉय गन। वाह बच्चों, ये देखो आप सबकी फेवरेट काइट। काइट को हम हिंदी में पतंग बोलते हैं। इसको हम आसमान में उड़ाते हैं बच्चों। काइट,